अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं फिर हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में एक बहुत ज़बरदस्त और इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तो दोस्तों आइए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे हाइड्रालीन सिरप के बारे में। दोस्तों ये बहुत ही पुराना और बहुत ही जाना माना ये सिरप है हाइड्रालीन। इसमें जो कम्बिनेशन ऐड किया गया है वो ये हैं अमीनोफाइलिन, डिफाइन हाइड्रीन, अमोनियम क्लोराइड और मेंथोल इसमें ऐड किया गया है। तो दोस्तों ये सिरप बहुत ही इफ़ेक्टिव है खांसी के लिए। इसके अलावा किसी को अस्थमा यानी दमा वगैरह या सांस की तकलीफ़ वगैरह होती है तो हाइड्रालीन लेने से इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। दोस्तों इसके अलावा सांस लेने में आसानी पैदा करता है। इसके अलावा जो लोग सिगरेट पीते हैं या सिगरेट पीने की वजह से इनको खांसी आती है तो दोस्तों इसमें भी ये सिरप बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है। और अगर किसी को पुरानी खांसी हो या फेफड़ों में मसला हो तो हाइड्रालीन के इस्तेमाल से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों अगर आपको बलगमी खांसी आ रही है तो हाइड्रालीन से इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचेगा। बलगमी खांसी में बहुत जल्द ये फ़ायदा पहुंचाती है। तो दोस्तों हाइड्रालीन सिरप खांसी के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके अलावा अगर आपको नज़ला ज़ुकाम है, फ्लू है उसके लिए भी ये सिरप बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है। तो दोस्तों ये हाइड्रालीन सिरप की पैकिंग 120 ml है और ये सर्ल कंपनी बनाती है जो कि एक मल्टीनेशनल और बहुत अच्छी कंपनी है। और दोस्तों हाइड्रालीन के इस्तेमाल से गलूदगी हो सकती है। ऐसी सूरत में गाड़ी या मशीन चलाने से गुरेज करें और हाइड्रालीन सिर्फ अपने डॉक्टर के मशवरे से ही इस्तेमाल करें। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।